पानीपत के युद्ध का वर्णन करो। पानीपत का युद्ध लगभग आज से 400-500 साल पहले लड़ा गया था। युद्ध बहुत ही खतरनाक था, इतनी भगदड़ मची, अब मैं क्या ही बताऊं, मेरे हाथ कांप रहे। चलो फिर भी मैं वर्णन कर ही देता हूं। नहीं। तो युद्ध के शुरुआत में कई सारे सैनिक हाथी घोड़े लेकर उधर से आते हैं और कई सारे सैनिक इधर से हाथी घोड़े लेकर जाते हैं। फिर दोनों सेनाएं आपस में टकराती है, तलवारें चलती है तपातप, भाले खुपते हैं खपाखप, गर्दनें करती है गपागप, लोही बहता है लपालप, पकड़